13 प्रो स्क्रीन इसकी ग्रीन हो चुकी है। हम इसको कुछ सेकंड में रिपेयर कर देंगे। आप देख सकते हैं ये रिपेयर हो गई। 2 से 3 सेकंड में डिस्प्ले रिपेयर हो गया। डिस्प्ले आने की जरूरत नहीं है, डेटा वगैरह भी सेफ है। कस्टमर यहाँ यहीं खड़े हैं, कस्टमर के सामने हम पूरा काम करते हैं। देखो कस्टमर यहाँ खड़े, इनका मोबाइल रिपेयर हो गया। 13 प्रो मैक्स व्हाइट है, डिस्प्ले डालने की जरूरत नहीं है। कुछ ही मिनटों में हम इसको रिपेयर कर देंगे। देख सकते हैं आप 4:56 कुछ ही सेकंड में मिनट में इसको रिपेयर कर देंगे। देख सकते हैं आप रिपेयर हो चुका है। 4:56 पे ही है, 1 मिनट में के अंदर रिपेयर हो चुका है। टच वगैरह परफेक्ट चल रहा है।